क्या आपके फोन में ड्यूल स्पीकर है? तो ये मैजिक आपके फोन में 100% वर्क करेगा। अपने फोन को एक बार यहाँ रखो और ये सुनो। तो आया ना मजा? अगर नहीं आया तो आपके फोन में सिंगल स्पीकर है, तो परेशान मत हो, ये मजा आप ईयरबड्स लगाकर भी ले सकते हो। कमेंट में बताओ कैसा लगा और शेयर कर दो अपने सभी दोस्तों को ताकि ये मजा सभी ले सकें।